तो जो सर का दर्द है यानी खोपड़ी का दर्द दो पार्ट में होता है, एक तो माइग्रेन और एक सर्वाइकोजेनिक हेडेक जो एक्चुअल हेडेक हम समझते हैं, वो कैरोप्रैक्टिक से हेडेक ठीक हो सकता है। गर्दन की पोजीशनिंग सही नहीं है, उसकी वजह से हेडेक है। पहले ये माना जाता था कि जितने भी खोपड़ी के दर्द हैं वो सारे माइग्रेन हैं, तो लोग सालों साल दवा खाते हैं माइग्रेन की। लेकिन अभी रिसर्च से पता लगा है आप कायरोप्रैक्टिक से 85% हेडेक ठीक कर सकते हैं। वाओ। अगर आपकी उम्र 8 साल से लेकर 85 ईयर ओल्ड तक है, आप बेफिक्र होकर कायरोप्रैक्टिक करवा सकते हैं। अच्छा, इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी होते हैं? अगर आप पूरा पॉडकास्ट देखने के लिए YouTube पर सर्च करें डॉक्टर हरीश द रिच।